ऐसे देखो, आगे आगे मुंह करके देखो। इसको पकड़ने के लिए इधर आ जा, सचिन को पीछे आओ। ठीक है, मजा आ रहा है? अक्कू मजा आ रहा है? लक्ष्मण झूला, तेरह मंजिल। कितनी मंजिल है? 13।
कहाँ जा रहे हैं? चाय बनवाओ फीकी है। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? मेरा नाम है शिव शंकर, आप देख रहे हैं मेरा ब्लॉग शिव शंकर 376 ब्लॉग। आज हम उत्तराखंड आए हुए हैं इन हसीन वादियों में। मौसम गजब का हो रखा है, देखिए बड़ा ही अच्छा लग रहा है। जीरो विजिबिलिटी के साथ फॉग और बारिश होते हुए ये हसीन वादियाँ। ये जगह है न्यूली, ये मिडिल ऑफ द रूट पड़ता है। इसमें आदमी रुक के थोड़ा चाय पानी पी के आगे जाता है। ये बड़ी एंट्री देखिए, बहुत पुराना पेड़ है। जब हम बचपन में आते थे पापा लोगों के साथ, तब भी हम इसके नीचे बैठते थे। आज ये बढ़िया से डेवलप हो गया है, बहुत पुराना पेड़ है। और ये भी दुकान बहुत पुरानी है, इस पर भी हमने शुरू से ही चाय पानी इसी पे पिया है। तो बने रहिए मेरे साथ, मैं आपको दिखाता हूँ उत्तराखंड की हसीन वादियाँ। कीप स्माइल, कीप सब्सक्राइब। थैंक यू वेरी मच।